करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो तमाम जहानों के लिए रहमत बन कर आए। कुकिंग विद आयशा में खुशामदीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं चिकन कद्दू। चिकन के साथ कद्दू शरीफ लिया है। हम बना रहे हैं ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़े का। जो बच्चे सब्ज़ियां नहीं खाते उनके लिए भी आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो इंशाल्लाह सभी बहुत शौक़ से खाएंगे। तो शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को। इसके लिए मैंने ले लिया है 1 किलोग्राम कद्दू। ताज़ा घिया लें, ताज़ा कद्दू लें ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा आपका जो सब्ज़ी है बनकर तैयार हो। इसको हम छिलका उतार लेंगे। पहले सबसे छिलका उतारने के बाद इसको वॉश करेंगे अच्छी तरह से। तमाम जो मेरे कद्दू हैं इनका छिलका उतार के मैं इसको अच्छे से धो लूँगी। उसके बाद इसकी कटिंग करूँगी और अपनी जो रेसिपी है उसको बनाना स्टार्ट कर देंगे। इंशाल्लाह ये बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला है। आपने वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना है। तो इसके लिए मैंने ले ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर ऑयल शामिल कर लेंगे। तकरीबन 100 ग्राम ऑयल जो है वो मैं इस्तेमाल करूँगी। आप अगर ज़्यादा रेसिपी बना रहे हैं तो उस हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपकी सब्ज़ी ज़्यादा हो तो। अदरवाइज़ 1 किलो सब्ज़ी के लिए जो है ये काफ़ी है इतना। तो बारीक चॉप की हुई प्याज जो है एक दरमियाने साइज़ की मैंने ली है। इसको मैंने बारीक चॉप कटिंग किया है। ऑयल को मैंने पहले कढ़ाई के अंदर डाला और हल्का सा गर्म होने दिया है। उसके अंदर प्याज शामिल कर लेंगे। प्याज को हम फ्राई करेंगे, तकरीबन जो है सौते करेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है आपने, कलर बिल्कुल भी नहीं देना है। जब भी सब्ज़ी के लिए, हांडी के लिए मसाला बनाना हो तो प्याज को बिल्कुल भी कलर ना दिया करें। इससे बहुत ही ज़बरदस्त आपकी रेसिपी बनेगी। 2 चम्मच मैंने लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। ये खाने वाला चम्मच मैंने इस्तेमाल किया है, टेबल स्पून। 1 चम्मच अदरक का पेस्ट है, 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट है, इसके अंदर शामिल कर दिया है। जबकि मेरे प्याज ने अपना कलर चेंज करना शुरू किया, पिंक कलर का हो गया प्याज, तो मैंने इसके अंदर लहसुन और अदरक का पेस्ट जो है वो शामिल कर दिया। अब इसके अंदर साथ ही साथ हम मसाले वगैरह शामिल करेंगे। 2 से 3 मिनट अपनी अदरक लहसुन को भून लेंगे ताकि उसका कच्चापन जो है वो अच्छी तरह से ख़त्म हो सके और जो बिल्कुल भी लहसुन अदरक की स्मेल है वो हांडी में ना आए। बहुत ही ज़बरदस्त सा, बहुत ही मज़ेदार सा जो सब्ज़ी है बनाने के लिए हम इसको जो बुनाई है अपने मसालों की वो पूरी तरह से करेंगे। तो ये तकरीबन जो लहसुन और अदरक है ये भी मेरा फ्राई हो चुका है जितना मुझे चाहिए था। शामिल कर देंगे इसके अंदर टमाटर मैंने लिए हैं 3 अदद और 3 से 4 हरी मिर्चें ली हैं, मोटी मोटी कटिंग की है। हरी मिर्च भी मोटी कटिंग की है। टमाटर बिल्कुल सुरख हुए लेंगे और मोटी मोटी कटिंग कर लेंगे। साथ ही हल्का सा पानी का छींटा लगाएंगे ताकि हमारा जो लहसुन प्याज है वो जले नहीं, बल्कि बहुत अच्छी सी इसकी ग्रेवी बनकर तैयार हो जाए। साथ ही साथ हम पाउडर मसाले शामिल करते जाएंगे इसके अंदर। जो हमारा टमाटर है इसी के पानी में हम अपने अच्छे से मसाले भूनेंगे और साथ ही साथ पाउडर मसाले जो हैं वो हम शामिल कर रहे हैं। तकरीबन जो मेरी रेसिपी है, मेरा 700 ग्राम चिकन है और 1 किलो मेरा जो है सब्ज़ी है, उसके लिए मैं मसाले ले रही हूँ। 1 टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर शामिल किया। 1 टीस्पून भरकर मैंने जो है नमक शामिल कर दिया है और 1 से 1.5 टीस्पून जो है मैं पाउडर फॉर्म में सुरख मिर्च शामिल कर दूँगी। अगर आप चाहें तो आप इसके अंदर जो है मोटी मिर्च भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन इसकी जो क्वांटिटी है इतनी सब्ज़ी के लिए बहुत ही बेहतरीन टेस्ट है। ना तो ये बहुत ही कम है और ना ही बहुत तेज़ है। तो हम इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। अपने मसालों को बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे मसाले भूनने में, क्योंकि हम चाहते हैं हमारी सब्ज़ी बने बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। और जो मेरे बहन भाई या मेरे जो फॉलोवर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जो मुझे व्यू करके अपनी चीज़ें बनाते हैं, उनकी भी बहुत ही ज़बरदस्त सी जो सब्ज़ी है वो बने। तो 700 ग्राम चिकन मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया है। साथ के साथ इसको भूनेंगे बहुत ही ज़बरदस्त सा। जो चिकन है ये अपने पानी में ही तकरीबन भुना जाएगा। हल्का सा छींटा अगर ज़रूरत पड़ी तो हम पानी का भी लगाएंगे साथ, लेकिन चिकन का जो अपना पानी होता है उसी में चिकन पक जाता है।
माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त था। हमने इसको शामिल कर लिया है, अच्छी तरह से मिक्स किया है मसालों के अंदर। अब हम इसको ढक्कन लगाकर थोड़ी देर के लिए जो है पकने देंगे अपने चिकन को, ताकि ये बहुत अच्छा सा जो है वो गल भी सके और इसके जो मसाले हैं वो भी बहुत ही ज़बरदस्त से जो है अपना भून कर जो इनकी फ्लेवर है वो निकल कर आए। तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। आपको मेरी वीडियोस कैसी लगी मुझे ज़रूर बताया करें, और आप मेरे चैनल को विज़िट करें ताकि आपको मिले बहुत ही लो बजट फ्रेंडली बजट में बहुत सारी रेसिपीज़, और 5 मिनट जो 10 मिनट रेसिपीज़ हैं वो आपको मिलेंगी। बहुत ही ज़बरदस्त सी फ्रेंडली जो है बजट में आपको मिलेंगी सारी रेसिपीज़ इंशाल्लाह ताला। आप कोई भी रेसिपी आप हमसे चाहें तो आप कमेंट में इज़हार कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे आपके तक अपनी हर रेसिपी पहुंचाने की। तो हम अपने चिकन को अच्छी तरह से भून कर इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया है। थोड़ा सा हम इसको मज़ीद पकने देंगे। ढक्कन लगाकर 4 से 5 मिनट तक इसको मैंने पका लिया, और बहुत ज़बरदस्त सा जो है इसकी खुशबू आ रही है, ज़बरदस्त सा फ्लेवर इंशाल्लाह इसका तैयार होगा। मज़ीद इसको कुछ भून लेंगे अपने चिकन को, ताकि जो स्मेल है इसकी चिकन की वो अच्छी तरह से ख़त्म हो सके और बहुत अच्छा सा फ्लेवर निकल कर आए। आप देख सकते हैं चिकन अपने पानी में जो है वो अच्छी तरह से गल चुका है तकरीबन। मैंने चम्मच की मदद से तोड़कर दिखाया है। बहुत ही ज़बरदस्त सा ये जो है चिकन मेरा तैयार हो चुका है, शक्ल से भी पता चल रहा है। अब हम इसके अंदर अपनी जो सब्ज़ी है उसको शामिल करेंगे। घी छोड़ दिया है अब चिकन ने, बहुत ही ज़बरदस्त सा। तो मैंने जो कद्दू लिए थे उनको मैंने वॉश करने के बाद कटिंग किया था। बहुत ही ज़बरदस्त सा बारीक कटिंग की है सब्ज़ी की। बहुत मोटा मोटा कटिंग करेंगे तो फ्लेवर अच्छा नहीं बनेगा, तो आप भी बारीक कटिंग करें अपनी सब्ज़ी की ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा बने। सुन्नत नबवी भी है कद्दू शरीफ का सालन वगैरह खाना, जो है हमारे नबी पाक की सुन्नत है। तो कुछ बच्चे नहीं शौक़ से खाते हैं। अगर आप मेरे रेसिपी के मुताबिक बनाएंगे, इसको फॉलो करते हुए बनाएंगे तो इंशाल्लाह बच्चे बूढ़े जवान सभी शौक़ से खाएंगे। इवन कि आप अपनी दावतों पर भी बना सकते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत ही मज़े की बनती है। तो हल्का सा पानी का छींटा लगाकर हम इसको गलाने तक पकाएंगे। तकरीबन 6 से 7 मिनट के अंदर हमारी सब्ज़ी जो है वो गल जाएगी। और माशाल्लाह से ये मैंने ढक्कन उतार कर देखा है 5 मिनट के बाद, तो सब्ज़ी तकरीबन मेरी जो है वो गल चुकी है। अभी हम इसको मज़ीद भून लेंगे और भूनने तक जो है ये मज़ीद अच्छी तरह से गल जाएगी सब्ज़ी हमारी। जो चिकन कद्दू हमने तैयार किया है, आप अगर चाहें तो आप गोश्त में भी बना सकते हैं, बीफ में बनाएं तो उसके अंदर आप जो है तकरीबन पानी जो है गलने के लिए 3 से 4 कप शामिल करेंगे, और उसको तकरीबन 40 मिनट के लिए जो है खुले बर्तन में आपका बीफ जो है वो गलेगा। और अगर आप प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो 20 मिनट में आपका जो बीफ है वो गल जाएगा। अगर आप भी चिकन में बना रहे हैं तो इसको बहुत ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसको आप पानी डालने की ज़रूरत है। माशाल्लाह से ये ऐसे ही बहुत ज़बरदस्त गल जाता है और बहुत अच्छा सा फ्लेवर इसका आता है। तो माशाल्लाह सब्ज़ी मेरी तकरीबन तैयार हो चुकी है, बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू के साथ, बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर के साथ। आप देख सकते हैं बहुत ही इसका जो है निकल कर फ्लेवर आया है। और माशाल्लाह ये मेरी सब्ज़ी भी गल चुकी है, चिकन भी अच्छी तरह से गल चुका है। आप देख रहे हैं माशाल्लाह से। आपको हम टेस्ट तो नहीं करवा सकते, अगर आप खुद बनाकर इसी रेसिपी को फॉलो करते हुए बनाएंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। चंद हरी मिर्चें जो है हम इसके ऊपर दम में और डाल देंगे, 2 से 3 हरी मिर्चें, कि अगर कोई घर में कोई ऐसा अफराद है जो बहुत तेज़ खाना चाहता है तो वो भी इसके साथ जो है उसके लिए तेज़ हो जाएंगी। 1 टीस्पून हम डालेंगे गरम मसाला, मुट्ठी भर हरा धनिया डाल देंगे और इसको 5 मिनट के लिए मज़ीद दम लगाएंगे ताकि बहुत ही अच्छा सा इसका फ्लेवर जो है वो निकल के आए। तो लीजिए जनाब, हो चुकी है हमारी सब्ज़ी तैयार। माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त कद्दू और चिकन हमने तैयार किया है। आप भी मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए ज़रूर बनाएं और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।